अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, ये कुरिल्ला उल्फेन 2013 मॉडल है, 2013 मॉडल है। इसका इंजन चेंज कर रहे हैं हम। ये इंजन रूम है इसका। ये इंजन लाए काबली इंजन, यहाँ पर फ्रीज का बोले जाते हैं। ये इसका अपना इंजन है। ये ख़राब है, इसमें आवाज़ है, इसको रिपेयर नहीं करेंगे। ये बाकी इसका सामान है।